हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मंजू मित्तल। आज हम बनाएंगे होली स्पेशल कांजी वड़ा। मैंने यहाँ पर कांजी के लिए 2 लीटर फिल्टर का पानी लिया है। आप या तो पानी को बॉयल करके ठंडा लेंगे या फिर फिल्टर का पानी लेंगे। मैं इसमें डाल देती हूँ 1 छोटा चम्मच सॉल्ट, आधा छोटा चम्मच ब्लैक सॉल्ट, आधा छोटा चम्मच देगी मिर्च, 1 बड़ा चम्मच पिसी हुई राई। यहाँ पर आप सरसों भी ले सकते हैं, ग्राइंड की हुई, दरदरी ग्राइंड होनी चाहिए। इन सबको मैंने मिक्स कर देना है। कांजी को हम एक दिन पहले बनाकर रख देते हैं ताकि जब आपने बड़े बनाकर कांजी में डाले तो वो 4 से 6 घंटे में खाने के लिए तैयार हो जाएं। तो मैंने कांजी बनाकर भी रखी हुई है। यहाँ पर मैंने कांजी को एक दिन पहले बनाकर धूप में रख दिया था। इससे इसकी बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही, थोड़ी सी खटास आ गई है। अब हम जब बड़े बनाएंगे तब हम उस कांजी में डालेंगे। बड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पर मूंग धुली दाल ली है। आधा कप मैंने मूंग धुली दाल ली और इसे अच्छे से वॉश करके 6 घंटे के लिए सोक करना है ताकि ये बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। मैंने सोक किया हुआ पानी निकाल दिया है और अब मैं इसे मिक्सी में ग्राइंड करूँगी। तो मैंने ले लेना है मिक्सी का जार। मैं डाल देती हूँ इसमें ये दाल, भीगी हुई दाल। 1 इंच का टुकड़ा अदरक का लूंगी। मैं इसे ग्रेट करके डालती हूँ ताकि ग्राइंड अच्छे से हो जाए। कई बार हम बड़े बड़े टुकड़े डाल देते हैं और वो ठीक से ग्राइंड नहीं हो पाता है। तो अच्छा है कि या तो आप इसमें छोटे टुकड़े करके डालें या फिर आप इसमें अच्छे से ग्रेट करके डाल दें, तो वो बहुत ही अच्छा ग्राइंड हो जाएगा। एक मैं डाल देती हूँ हरी मिर्च, ग्रीन चिली को मैंने ऐसे 2 पीस में कट करके डाल दिया है। 1/4 चम्मच हींग। हींग से कांजी बड़े में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अब हम इसे थोड़ा दरदरा ग्राइंड करेंगे। हमारी दाल ग्राइंड होगी तब तक मैं एक साइड में ऑयल रख देती हूँ गरम करने के लिए। ये देखिए जी, मैंने जब ग्राइंड की तो ये थोड़ी ड्राई है, इस वजह से ये ठीक से ग्राइंड नहीं हो पाई। तो आप यहाँ पर 1 बड़ा चम्मच पानी डाल सकते हैं ताकि थोड़ा अच्छे से ग्राइंड हो जाए। अब हम इसे दरदरा ग्राइंड करेंगे। ये देखिए जी, दाल बहुत ही अच्छी ग्राइंड हो गई है। अब मैं इस ग्राइंड किए हुए पेस्ट में डाल देती हूँ आधा चम्मच सॉल्ट, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, आधा चम्मच मैंने धनिया लिया और उसके 2 टुकड़े कर दिए, यानी थोड़ा मोटा ग्राइंड कर दिया और इसमें डाल देती हूँ। इससे इसका बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। हमने इसमें गरम तेल डाला और अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इससे आपके ये बड़े बहुत ही सॉफ्ट, बहुत अच्छे बनेंगे। तो तेल डालकर हमने इसे अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए जी, 1 मिनट के लिए हमने इसे अच्छे से मिक्स किया। हमने तेल को गरम किया, मैंने ऐसे चेक किया, हाथों पर गर्माहट आनी शुरू हो गई है, यानी हमारा तेल तैयार है। मैंने मीडियम फ्लेम कर दी है। हाथों पर मैंने थोड़ा सा पानी लगाया है और अब मैं यहाँ पर छोटी छोटी ऐसे पकौड़ियाँ उतारूंगी। आप चाहें तो बड़े बड़े भी बना सकते हैं, पर ये पकौड़ियाँ खाने में बहुत ही ईजी रहती है। कांजी बड़े के साथ बहुत अच्छा स्वाद आता है। छोटे छोटे बाइट जब मुँह में जाते हैं तो हमने गोल गोल ऐसे पकौड़ियाँ बना ली। कांजी बड़ा आपने देखा होगा होली और दिवाली पर जब हम बहुत सारे पकवान खाते हैं, कई बार पेट अपसेट हो जाता है, बहुत हैवी हो जाता है। कांजी वड़े से खाना डाइजेस्ट होता है जब मौसम चेंज होता है। और अगर आप कांजी का पानी पीते हैं तो कांजी के पानी से आपका डाइजेशन स्ट्रॉन्ग होगा और आपको कोई भी बीमारी नहीं होगी। तो इसे हम जरूर बनाएं। ये देखिए जी, मैंने इसको पूरे को डाल दिया है। अभी तुरंत टर्न नहीं करना, अगर आपने तुरंत टर्न किया तो वो कच्चा होगा, टूट जाएगा। तो अभी हमें इसे 1 मिनट तक रहने देना है, थोड़ा सा कलर चेंज होगा, फिर हम इसे टर्न करेंगे। अब मैंने फिर से हाई फ्लेम कर दिया है। ये देखिए जी, कलर चेंज हो गया है। तो मैं इसे थोड़ा सा टर्न कर देती हूँ। आराम से एक साइड से उठाया और दूसरे साइड में लाकर इसे टर्न कर दिया। ये देखिए जी, बहुत ही आराम से। तो इससे ऑयल के स्प्रेड होने का डर नहीं रहता। बहुत आराम से आपने इससे थोड़ा सा बीच बीच में खोल देना है। जब ये क्रिस्पी होगा तो अपने आप ही खुल जाएगा। ये देखिए, आराम से बहुत ही अच्छे से ये कुक हो रहे हैं। कभी भी हम इन चीज़ों को बहुत हाई फ्लेम पे कुक नहीं करते हैं, क्योंकि अगर आपका ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म है, आपने बहुत ही हाई फ्लेम पे कुकिंग की, तो वो कलर बहुत जल्दी ले लेता है, बट अंदर से कच्चे रह जाते हैं। तो हमें मीडियम फ्लेम पे ही इसे कुक करना है। यहाँ पर मैंने एक बॉल में 4 कप पानी लिया है। अब मैं इन बड़ों को इस पानी में डालूंगी ताकि इनका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। 10 मिनट के लिए हम इसे पानी में छोड़ेंगे और उसके बाद हम इसे कांजी में डालेंगे। ये देखिए जी, बहुत ही सुंदर कलर आ गया है। मैंने गैस बंद कर दी है और अब मैं इन्हें अच्छे से निकाल लेती हूँ। मैंने इसे पानी में डाल दिया। अब इसका सारा एक्स्ट्रा ऑयल ये पानी में निकल जाएगा और ये भल्ले सॉफ्ट हो जाएंगे।
हमने इसे 10 मिनट तक इस पानी में छोड़ देना है और उसके बाद हम इसे कांजी में डालेंगे। जब तक हमारे वड़े थोड़े सॉफ्ट हो रहे हैं, पानी में डले हुए हैं, मैं कांजी में एक छौंक लगाती हूँ। इससे कांजी का टेस्ट और ज्यादा अच्छा आएगा। तो यहाँ पर मैंने क्या करना है, एक मैंने ऐसी चम्मच ले ली और यहाँ पर मैं डाल देती हूँ बिल्कुल 1/4 चम्मच मस्टर्ड ऑयल। यहाँ पर अगर आप मस्टर्ड ऑयल डालेंगे, मस्टर्ड ऑयल से खट्टा भी बहुत अच्छा होगा और फ्लेवर और ज्यादा अच्छा देगा। इसे मैंने थोड़ा सा गरम कर लेना है। ये देखिए जी, ऑयल गरम हो गया है। मैंने गैस बंद कर दी और यहाँ पर मैं डाल देती हूँ थोड़ी सी 1/4 चम्मच हींग और अब मैं इसे डाल देती हूँ इसमें छौंक। बहुत ही अच्छा सा हींग का फ्लेवर। ये वाली कांजी जो मैंने एक दिन पहले बना कर रखी थी, इसमें मैंने छौंक लगा दिया है। हमारे इन बड़ों को भी 10 मिनट हो गया है, तो अब हम इससे थोड़ा स्क्वीज करेंगे और इसके अंदर डाल देते हैं। हमारे कांजी बड़े तैयार है। आप इसे 6 घंटे के बाद सर्व करेंगे तो और ज़्यादा मज़ा आएगा। इससे प्रॉपर कांजी का और वड़े का टेस्ट आता है। हम इसे 3 से 4 दिन तक आराम से खा सकते हैं। ये बहुत ही स्वादिष्ट और आपके हाजमे को मजबूत करने वाला है। ये देखिए जी, हेल्दी एंड टेस्टी कांजी वड़ा बिल्कुल तैयार। आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।